दोस्तों आज हम आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त एक गन लेके आए हैं यार। ये है ऑटोमेटिक मशीन गन, सॉफ्ट बुलेट गन है। मज़ा आएगा इसको चला के। और ये है इसका चलाने वाला, ये इसको बड़ा शौक है इसके लिए ना। अब हम इसको सेलिंग भी करेंगे और इसको देखते हैं चला के ये कैसी रहेगी। ये इसकी सॉफ्ट बुलेट गन है, ये देखें बड़ी ज़बरदस्त गन है ये। और ये देखें यहाँ इसकी रिवॉल्वर गरारी भी लगी हुई है यार, रेन फायर, क्या बात है, मज़ा आने वाला है। यहाँ पे इसके सेल्स डलेंगे तो इसको हम चला के चेक करते हैं कि ये कैसी है। सबसे पहले हम इसको फटाफट सेल इंसर्ट कर लेते हैं। अब दुआ करें कि सेलों के अंदर ना पावर मौजूद हो ताकि ये, हाँ चल पड़ी है। अब हम फटाफट इसके अंदर गोलियां डाल लेते हैं। गोलियां डाल के फिर इसको रेडी कर लेते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10। इसके अंदर पूरी 10 गोलियां डल चुकी हैं। ये कहाँ पर लगेगी? आई थिंक इसको यहाँ पर लगाएंगे। ये इसकी है, यहाँ पर ये लगेगी। इसको यहाँ पर हम फटाफट लगा लेते हैं। ये देखिए जी दोस्तों, ये इसको लग चुकी है। अब फटाफट इसको कर लेते हैं हम कवर करके इसकी करते हैं टेस्टिंग। ये ऑन हो चुकी है, आपको आवाज़ आई है। अब ये टाइगर इसको चिल्लाएगा। एक एक करके चलाना है। अच्छा एक मिनट ठहरें, चलाएं। ओह वाह, एक सेकंड। आई थिंक आपने 2 दफ़ा दबाई है ना, इसकी गोली फंस गई है कहीं। जैसे इसके अंदर ये देखें गोली, वो अंदर गोली फंस चुकी है। इसको हम कोशिश करते हैं निकालने की। ये देखें एक एक चलानी है, ओके। 2 गड्ढी नहीं चलानी, 2 गड्ढी चलाएंगे तो ये जल्दी में ना अपनी गोली फंसा लेगी। इसके अंदर हमने फिर लोडिंग कर दी है। ये ले, एक जोर से चलानी है, ठीक है। ठहरे, अभी नहीं, अब चलाएं। ओह गुड, हाँ चलाएं। क्या बात है। ओ आई थिंक फिर गोली फंस गई है। इसको हम फिर चेक कर लेते। नहीं ठहरे, मुझे ना मार देना यार, क्या करते हो। ओ गोली बहुत ज़्यादा फंस चुकी है इसके अंदर यार। अब गोली निकल चुकी है। अब दोबारा चलो, पक्का पकड़ के, ठीक है। चलो नहीं, आप पूरा उसको घोड़ा चलाते नहीं हो, जिसकी वजह से ये फंस जाती है। ये इसको पूरा अब नहीं ना करते, पूरा दबाओ ना तो ये फिर ना फंसे। बहरहाल ये बहुत ज़बरदस्त गन है यार। आपको कैसी लगी? अगर आपको अच्छी लगी है तो आपने इसको लाइक ज़रूर कर देना।